गाइस, तो आज हम लोग करने वाले हैं अनबॉक्सिंग। तो चलिए इस पार्सल का अनबॉक्सिंग करते हैं। तो गाइस, तो हम लोग ने इसे कर दिया है कट और अब इसमें सिंपली का खजाना। ओह, तो इसमें है ये बीट्स। ये है सबसे बिग साइज। उसके बाद है ये सबसे स्मॉल साइज। उसके बाद है ये वाला साइज। उसके बाद है ये वाला साइज। उसके बाद है ये वाला साइज। उसके बाद है सबसे ये वाला साइज और ये है सबसे बड़ा। तो बाय गाइस, ये था अनबॉक्सिंग वाला वीडियो। तो बाय क्यूटी।